पैंट आया है, जिसका पैंट हो आके ले जाए। सिलेटी कलर में पैंट आया है, किसी को चक्का ले लिया और पैंट मिल गया तो भाई साहब लेके आएंगे, जिसका हो आके ले जाए। जो 3-4 दिन से गुम है वो लेबर के जाइए, वहीं बैठ गया। अभी वही गुब्बारा दिखाई आज कई बजे कहाँ थे? क्या हुआ? सुबह सुबह पोता सुबह सुबह पोता एक्सपेक्टेड दीदी। यदि मेरी आवाज सुन रहे हैं तो करण जी हैं टावर के पास, सभी 20-22 लोग खड़े हैं, मिल जाएंगे भैया, सभी मिल जाएंगे। आप लोग खा मत